मैं बताऊंगा कि अगर आपको स्क्रीन रिकॉर्डिंग करनी है तो आपकी आवाज कैसे आएगी। पहले आपको सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स के बाद आपको, अगर आपका एंड्रॉइड 10 का अपडेट है तो आपको ऐसे मिलेंगे फीचर्स आपके फोन पे vivo S1 Pro में। ऐसे जाते जाते आपको सिस्टम मैनेजमेंट में जाना है, ये जो दिख रहा है इसमें जाके आपको एस कैप्चर मिलेगा, इसमें क्लिक कर देना है। और फ्रेंड्स यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगी, और अभी तो मैं स्क्रीन रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ। यहाँ पर आपको रिकॉर्ड वॉइस दिख रही है, यहाँ पर माइक 3 ऑप्शन आएंगी, उसमें से आपको एक माइक्रोफोन साउंड चूज करनी है। सो इससे आपकी स्क्रीन रिकॉर्डिंग पे सिस्टम की ऑडियो की आवाज नहीं आएगी, जो आप बोल रहे हो उसकी रिकॉर्डिंग हो जाएगी।